अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हमज़ा और आप देख रहे हैं हमज़ा टेक्नीशियन है। जो हमारे पास गाड़ी है GMC देनाली है, 2019-20 मॉडल है। तो गाड़ी में जो मसला आ रहा है आप देख सकते हैं, इसमें चेक इंजन की लाइट आ रही है और जो है गाड़ी मिसिंग करती है, जो है ना बिल्कुल मिसिंग करती है, खड़ी नहीं होती, बिल्कुल इंजन स्टेबल ही नहीं होता है। तो इसका कोड जो आ रहे हैं, इसके इंजन कंट्रोल के मॉड्यूल के अंदर इंजन मिस फायर डिटेक्टेड P0300 का कोड आ रहा है। तो इसको जो है ना हमने ये रैंडम मिसफायर का कोड होता है, कोई भी कोड हो सकता है इसमें, मतलब कि कोई भी सिलेंडर मिसफायर हो सकता है। तो इसको सही तरह जो है ना कंफर्म करने के लिए जो है ना हमें लाइव डेटा में जाना पड़ेगा, लाइव डेटा चेक करना पड़ेगा कि कौन सा जो है सिलेंडर जो है एग्जैक्ट पता चल जाएगा लाइव डेटा में। री डेटा स्ट्रीम में जाते हैं तो इंजन मिसफायर डेटा, तो इसमें जो है कंफर्म हो जाएगा कि एग्जैक्ट कौन सा सिलेंडर जो है मिसिंग कर रहा है। तो चेक करते हैं। इसमें जो 8 सिलेंडर गाड़ी है, हम इसके 8 के 8 सिलेंडर जो है सिलेक्ट कर लेते हैं। तो 8 के 8 सिलेंडर जैसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं, हम इसके जो करंट में लिखे आ रहे हैं सिलेंडर 1 करंट मिसफायर, तो इस तरह मैं 8 वो कर लेता हूँ सिलेक्ट। फिर जो है ना ओके करके चेक करते हैं गाड़ी को स्टार्ट करके। आठ सिलेंडर सेलेक्ट हो गए, ओके कर दिया मैंने। तो गाड़ी को कर लेते हैं स्टार्ट। गाड़ी हमारी जो है स्टार्ट हो गई है। तो उसके स्टार्ट करने के बाद जो है ना अभी फ़ौरन ही हमें पता चल जाएगा कि कौन सा सिलेंडर मिसफायर है। तो हमारा जो है 5 नंबर सिलेंडर जो है मिसफायर कर रहा है। 5 नंबर सिलेंडर जो है यानी कि कोयल का भी मसला हो सकता है, प्लग भी, और इसकी वायर भी ख़राब हो सकती है। तो चेक इंजन की लाइट भी आ रही है, ब्लिंक कर रही है, ट्रैक्शन भी लाइट भी आ रही है, और 5 नंबर सिलेंडर जो है बिल्कुल ही काम नहीं कर रहा। तो चलते हैं बाहर, चल के जो है ना चेक कर लेते हैं कि क्या वजह है, किस वजह से जो है 5 नंबर सिलेंडर जो है हमारा काम नहीं कर रहा। तो ये जो है इसका बैंक 1 है इस साइड पे, और वो जो दूसरी साइड है वो बैंक 2 है। तो हमारा बैंक 1 ही बनता है। बैंक 1 में जो है ना 1 नंबर सिलेंडर, फिर उसके बाद आएगा 3, फिर 5 और फिर 7। तो इस तरह एक एक को करके ना ये हमारा 5 नंबर सिलेंडर बन रहा है। तो इसका मैं ये कवर खोल लेता हूँ, कवर खोल के जो है ना चेक करा देता हूँ कि क्या मसला है। खोल के ये उसको कवर को उठा के फिर चेक करते हैं कि क्या मसला आ रहा है हमारा। तो इसकी तो तार ही निकली हुई है, आप देख सकते हैं तार जो है ना उतरी हुई है कोयल की। इस वजह से मैं मिसफायर भी कर रहा था और मुझे इसकी जो है स्पार्किंग की आवाज़ भी आ रही थी। तो ये आप देख सकते हैं इसकी तार उतरी हुई है। इसको तार को मैं बाहर निकाल लेता हूँ। बाहर निकाल के जो है ना चेक करते हैं। काफ़ी टाइम से उतरी हुई है, जो है ना इसको जंग भी लगा हुआ है। इसको बाहर निकाल के साफ़ करके जो है ना मैं दोबारा फिट करूँगा। अंदर मीटर पे चल के इसको चेक भी कर लेते हैं तार हमारे लिए ओके है, सही है तार, या तार जो है ब्रेक के कहीं से टूटी हुई है बीच में से, मीटर पे पता चल जाएगा। तो मीटर मैंने लगा लिया, इसको अभी चेक कर लेते हैं तार को भी। तार जो है हमारी बिल्कुल ठीक है, टूटी हुई नहीं है, सही जो है ना मीटर की जो है सुई सही काम कर रही है, फुल ऊपर तक जो है सुई जा रही है, यानी कि तार हमारी बिल्कुल ओके है।
तो इसकी मैं फिटिंग कर देता हूँ। फिटिंग जो है मैंने कर ली है इसकी, तो इसका कवर मैं बाद में लगाऊंगा। पहले जो है चल के अंदर चेक करते हैं कोड, इसका लाइव डाटा भी चेक करते हैं और कोड भी क्लियर करके देखते हैं। तो गाड़ी स्टार्ट करते हैं इसको। गाड़ी स्टार्ट होगी हमारी, तो पहले इसके मिसफायर चेक कर लेते हैं, वही उसी तरह ये डेटा स्ट्रीम में। तो सिलेक्शन हमारी पहले से हुई है, ओके कर लेते हैं। तो गाड़ी हमारी स्टार्ट है और 0-0 है, कोई भी यानी कि सिलेंडर जो है मिसफायर नहीं कर रहा। गाड़ी को मैंने रेस भी दी है, तो कोई भी सिलेंडर मिसफायर नहीं कर रहा। तो चेक इंजन की लाइट आ रही है अभी भी। इसके अंदर जो कोड है वो भी क्लियर कर लेते हैं और चेक इंजन की लाइट भी जो है क्लियर हो जाएगी। गाड़ी के स्विच भी कर लेते हैं। तो क्लियर फॉल्ट कोड, तो फॉल्ट कोड जो है हमारा क्लियर हो गया। रीड करके चेक कर लेते हैं। तो कोड जो है हमारा क्लियर हो गया, मिसफायर भी नहीं कर रही, ओके हो गया। यानी कि उसी वायर का ही मसला था, वो वायर जो है उतरी हुई थी हमारी कोयल की। कोड को दोबारा रीड भी करके चेक कर लेती। तो ओके है जो है ना, फॉल्ट जो हमारा वही था, फॉल्ट क्लियर हो गया। वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।